ये देखो इधर पंखा से उतरने का नाम ही नहीं ले रहा है। पंखा स्लोली स्लोली घुमाएंगे तो इसको बहुत मज़ा आ रहा है। भाई आधा घंटा हो गया, पंखा से उतरने का नाम ही नहीं ले रहा है। ये देखो मुझे काटने के लिए आ रहा है। ये रात को 2 बज गया, फिर भी केज में जाने का मन नहीं कर रहा है उसका। भाई इसको पेन दे रहा हूँ तो पेन को काटने आता है। उंगली देखूँ तो साला मेरा उंगली भी काट देगा यार।
कि भाई रात को 2:20 हो गया, फिर भी केज में जाने का मन नहीं लग रहा इनका। इनको और घूमना है। 4 घंटा हो गया घुमाते हुए इनको। मैंने फिर से पंखा चालू किया तो फिर से पंखे में आ गया। मेरे इसी बाढ़ को ना पता नहीं क्यों पंखा में बैठने का बड़ी मज़ा आ रहा है इसको। उतारने का एक बार बैठने से दोबारा उतारने का नाम ही नहीं ले रहा है इसे।